नमस्कार, आर्य न्यूज देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। पूर्वोत्तर भारत के राज्य मेघालय, त्रिपुरा और नागालैंड में चुनाव का बिगुल बज चुका है। इसकी घोषणा करते हुए मुख्य चुनाव आयुक्त ने राजीव कुमार ने कहा कि तीनों राज्यों में वोटर लिस्ट पब्लिश कर दी गई है और त्रिपुरा में 16 फरवरी को वोटिंग होगी जबकि 2 मार्च को नतीजे आएंगे। तो वहीं मेघालय और नागालैंड में 27 फरवरी को वोटिंग की जाएगी और नतीजे 2 मार्च को आएंगे। अब त्रिपुरा में 21 जनवरी से 30 जनवरी तक नामांकन होगा तो वहीं 2 फरवरी तक नाम वापसी की तारीख है। तो वहीं इस बीच मेघालय में आपको बता दें कि नागालैंड में 31 जनवरी से 7 फरवरी को नामांकन किया जाएगा तो वहीं 10 फरवरी तक नाम वापसी हो सकती है। साथ ही ये भी कहा गया कि तीनों राज्यों में तत्काल प्रभाव से आदर्श आचार संहिता लागू कर दी जाएगी। चुनाव की तारीखों के ऐलान होते ही पूर्वोत्तर में सियासी गर्मी भी बढ़ गई है। Observers in these three states, 64 expenditure observers. We have identified expenditure sensitive constituencies. In some states they are more. In some states they are more, because each state is different, each state's contest is different. We will also have 69 general observers and we'll have 33 police observers in these places. And large number of instructions have been given to enforcement agencies to curb the flow of cash, to asking banks to keep a watch on the accounts, also asking them again the use of money. Also people are becoming smarter. In last time we came to a situation where the bank account is used to transfer money through the ballots or something to the large number of voters. We have asked banks to keep a watch on this. We'll monitor the ballots, we'll monitor the payments through electronic means, and we'll also monitor the withdrawal of used cash or deposits of used cash in any account in these three states and also wherever elections are held. We have also directed the Narcotics Bureau and the State Excise to very, very strictly look for drugs. Because this, not in this area, otherwise also you saw it in Bengal, you saw it in Punjab and Gujarat also, last elections, large number of seizures were made. So drugs also we have very, very strictly said. So in nutshell, our paramilitary forces have already this time reached these three states and they are already involved in area domination. And because of that, I'm again happy to report, because of that, the incidents of violence so far are nil. And we are hopeful, we have told our DOs, and citizens also want this not to happen. They are also very much in favor, and we have appealed to them while we were there that please help us by knowing any possibility through CVGIL or something, bring it to our notice so that we can get your help to curb it. Model code of conduct will now come into force in these three states, and next, if we can show you the schedule. The dates would be something like this. Tripura, and we have taken the, let me tell you first this, the date of issue of notification in case of Tripura would be January 21, and last date of making nominations January 30. We will also put it on social media account of ours immediately, so that you can take this, you can put it right now. So, If you want, it can be downloaded from our sweep handle. Meghalaya and Nagaland would have it on 31st January, and thereafter both of them have the poll together. The date of poll would be February 16th in case of Tripura and February 27th. So we are finishing all the polling in the February 27th, within February itself. This is to take into account. This has taken into account that the examinations schedules are also taken into account and that children are not really disturbed by this to the extent possible. So since most of the exams are by and large in March, we have tried to finish this in February itself. And no polling station is
in any school which is a CBSE related school whose CBSE schedule has come, so there is only one paper before this, but we have ensured that in no school there is a CBSE center or a CBSE school. Next. और आज चक्रव्यूह में करेंगे इसी बात पर चर्चा, लेकिन उससे पहले आइए आपको ग्राफिक्स के माध्यम से समझाते हैं कि क्या है इन तीनों राज्यों की राजनीतिक हालत। यहां पर आपको बता दें कि 2018 विधानसभा के नतीजे के हिसाब से कुल सीटें 60 हैं। बीजेपी ने 35 सीटें जीती, कांग्रेस की शून्य रही, सीपीएम की 16 और आईपीएफटी की 8 सीटें त्रिपुरा में 2018 के चुनाव के हिसाब से आपको बता रहे हैं। जहां पर वोट शेयर की बात की जाए 2018 में, तो यहां आपको बताते चलें कि वोट शेयर भी आपको दिखाएंगे अभी, और 2018 में सीपीएम के 42% वोट शेयर रहा, 2018 में बीजेपी का 43.29% वोट शेयर रहा। कुल सीटें यहां पर त्रिपुरा में जो है 60 हैं, और इस बीच कांग्रेस का खाता नहीं खुल सका त्रिपुरा में 2018 में। सीपीएम की 16, आईपीएफटी की 8 सीटें वोट शेयर यहां पर, कांग्रेस का 10.79% रहा, जबकि जो बीजेपी है 43% से अधिक वोट बैंक रहा। अब बात करेंगे दूसरे राज्य की जहां पर चुनाव होने हैं। अब इसके बाद मेघालय की बात करते हैं। यहां पर 2018 के हिसाब से कुल सीटें मेघालय में भी 60 हैं, और बीजेपी की इसमें 2 सीटें हैं, कांग्रेस की 21 और एनसीपी की 1 सीट, एनपीईपी की यहां पर 19 सीटें हैं। साथ ही साथ आपको बताते चलें कि 2018 विधानसभा के जो नतीजे हैं उनके अनुसार वोट शेयर क्या कुछ रहा। बीजेपी का 9.63% वोट शेयर रहा है, और एनसीपी का 1.61% रहा, एनपीईपी का 20.60% वोट बैंक रहा, जबकि कांग्रेस का यहां पर 21, यहां पर कांग्रेस का भी आपको बताएंगे कि वोट शेयर जो है यहां पर बीजेपी के लिए काफी अहम हो जाता है। मेघालय भी बीजेपी का वोट शेयर यहां पर 9 रहा और कांग्रेस का 28.5%। अब आपको दिखाते हैं नागालैंड में क्या कुछ हाल है। तो नागालैंड में कुल सीटें 60 हैं, बीजेपी की 12 सीटें हैं, कांग्रेस की 0 सीट वहां पर है, और एनपीएफ की 26 सीटें हैं, एनडीपीपी की 17 सीटें 2018 विधानसभा नतीजों के अनुसार। वोट शेयर की बात करें तो बीजेपी का 15.3%, कांग्रेस का यहां पर 20% से अधिक, एपीएफ का 38.78%, और कुल सीटें 60 हैं, जिन पर फिर एक बार दंगल होने जा रहा है और चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। चलिए अब चर्चा की ओर रुख करेंगे। यहां आपको बताते चलें कि चुनाव को लेकर सरगर्मियां तेज हो चुकी हैं, और इसी पर चर्चा करेंगे, जिसके लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं प्रदीप भटनागर, नेता बीजेपी, और भरत सिंह, नेता कांग्रेस। आप दोनों ही गेस्ट का बहुत बहुत स्वागत आ रहे न्यूज पर। तो प्रदीप भटनागर जी, सबसे पहले मैं आप ही के पास आना चाहूंगी। सर, बीजेपी की एक खास बात रही है कि वो हर चुनाव आखिरी चुनाव की तरह लड़ती है। 2013 के बाद से ही जब देखा जाए तो बीजेपी का जो प्रदर्शन रहा है वो सबके सामने है, और सभी ने माना भी कि बीजेपी एक अलग ही तरह की तैयारी रखती है, और अब फिर से एक बार चुनाव की डेट शीट आ चुकी है। क्या कुछ तैयारी बीजेपी की तरफ से? देखिए, ये चुनाव जो है, लोग चुनाव को बड़ा हल्का लेते हैं, मजाक में लेते हैं। चुनाव ये देश की प्रदेश की संरचना करता है, उसका विकास लिखता है, उसका भविष्य लिखता है, और इसको गंभीरता से चुनाव को देखना भी चाहिए, लड़ना भी चाहिए, क्योंकि उस प्रदेश की जनता जिसको चुनेगी वो उसके भविष्य को लिखेगी 5 वर्ष के लिए। तो ये चीजें होनी चाहिए सभी पार्टियों में। हम लोग अब चुनाव लड़ते हैं किसी भी राज्य में या केंद्र के, तो मतलब बहुत ही सीरियसली और भविष्य को देख के लड़ते हैं कि हमारा देश का या प्रदेश का भविष्य क्या है, और ये अहमियत सब चीजें होनी चाहिए। ये भाजपा की खूबसूरती है कि भारतीय जनता पार्टी जब चुनाव लड़ती है तो बहुत दिमाग से, सिस्टम से, और एक रण की तरह लड़ती है। ये नहीं कि पश्चिम बंगाल गए तो अदर में गए नहीं बेचारे। तो चीजों को बड़ा भरत जी से जान लेते हैं कि कांग्रेस की क्या कुछ तैयारी है। भरत जी, चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है, लेकिन राहुल गांधी की यात्रा अभी भी जारी है, और उसमें अभी समय है उसे खत्म होने में, तो कांग्रेस की तरफ से क्या तैयारी है? क्योंकि कांग्रेस का जो प्रदर्शन 2018 में हम देख पा रहे हैं तो कुछ ज्यादा खास नहीं रहा है। प्रदर्शन बहुत ही खराब था, ये आप कह रहे हैं कि अच्छा नहीं रहा, मैं बोल रहा हूँ खराब था, लेकिन उसके बाद हमारी तैयारी जमीनी स्तर पे, जो हमारे वहां के लोकल लीडर है, कार्यकर्ता है, वो अपने हिसाब से बहुत अच्छी तरह से तैयारी की है। और राहुल जी की जो भारत जोड़ो यात्रा है, इसका प्रभाव
जिस तरह से हिमाचल में पड़ा है उसी तरह से देखिएगा आपको इन तीनों राज्यों में पड़ेगा, चाहे वो नागालैंड हो, त्रिपुरा हो, मेघालय हो, ये तीनों राज्यों में कहीं ना कहीं जनता जो है वो देख रही है। और देश की जनता भी इस समय जो देश के हालात है, महंगाई से, बेरोजगारी से, इन सबको वो देख रही है, देश की जनता त्रस्त है। तो कहीं ना कहीं देखिएगा इस पूरे तीनों राज्यों के चुनावों में हमारी पार्टी बहुत अच्छा करेगी और सरकार बनाने में हम सब। तो भरत जी, आप कह रहे हैं कि वहां के लोकल नेता कर ही रहे हैं अपने स्तर पर जो कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस शून्य पर है। यहाँ पर दो जगहों पर, तीन राज्यों में चुनाव की घोषणा हुई, तीन में से दो पर तो शून्य पर है। तो आपको लगता है कि आपको किसी बड़े नेता को इस वक्त पूर्वोत्तर में होना चाहिए और वहां पर अपनी तैयारी को दुरुस्त करना चाहिए? नहीं नहीं, सही कहा आपने कि हम दो राज्यों में शून्य पे, एक में हमारी सरकार है, ठीक है। अगर शून्य पे है तभी तो हमने कहा खराब प्रदर्शन था, लेकिन पिछले पांच सालों से जिस तरह से हमने काम किया है, हमारे कार्यकर्ता, हमारे नेता वहां पे काम किया, और कुछ स्थानिक जो वहां पे पार्टियां हैं जो हमारी विचारधारा से मेल खाती हुई है, उनके साथ हम जो है मिलकर देखेंगे, चुनाव लड़ेंगे और चुनाव जीतेंगे। ठीक है, चलिए। तो प्रदीप जी, आपसे मैं जानना चाहूंगी कि जिस तरीके से कांग्रेस जो कह रहे हैं कि अभी उनकी तरफ से जो नेता है वो कर ही रहे हैं तैयारियां, लेकिन बीजेपी के लिए मैं जानना चाहूंगी कि प्रदर्शन अगर 2018 का देखें तो चुनाव दर चुनाव बीजेपी ने जो है अपना प्रदर्शन बेहतर किया है, फिर चाहे वो सीटों को लेकर हो या वहां पर अपनी पकड़ बनाने को लेकर हो। और कितना अहम है पूर्वोत्तर आपके लिए जीतना इस वक्त? कि एक समय यह था कि पूर्वांतर में हमारी पहचान क्या, हम दूर दूर तक दिखते भी नहीं थे। शालीनता है भाजपा की और मेहनत है और कार्यकर्ताओं का ये एक परिश्रम और श्रम है कि आज हम नॉर्थ ईस्ट के अंदर एक अपना वर्चस्व रखते हैं, सरकारें चला रहे हैं और एक भी कई राज्यों में सरकारें चला रहे हैं पूर्वांतर की में, ये सबसे बड़ी चीज है। और ये विकास है जो हम दोबारा फिर आए उसमें लेके, और हम दोबारा उसी चीज को लेके लड़ेंगे। देश के जो विकास हमने करा, प्रगति के ऊपर जो करा, नागालैंड जो पिछड़ा जो था एरिया हमारा जितना भी नॉर्थ ईस्ट का था, जो उसमें कार्य करा, हर हमने जो विकास करा जनता के बीच में लेके जाएंगे जी। भरत जी, ये खूबी होनी चाहिए सरकारों की कि आप क्या करा जनता के लिए, आपने क्या करा और क्या नहीं करा, और वोट प्रतिशत जानी है या वोट जो मत पड़ना है वो उसी पे पड़ना है उस पे। और अब तो चुनाव चालू हो गए, दिखाएंगे। कभी एक समय यह था कि नॉर्थ ईस्ट कोई मुंह नहीं करता था, सरकारें कितनी आई चली, कभी उधर मुंह करके देखा ही नहीं कि वहां की जो जनता समाज जो एक भारत का एक अभिन्न अंग है, वहां क्या और क्या नहीं होना चाहिए, क्या प्रगति होनी चाहिए, उन चीजों पे भी है। आज बड़ी हमें भी बड़ा हर्ष होता है और खुशी होती है कि हमारी सरकार ने कि नॉर्थ ईस्ट में बहुत काम किया, विकास किया, एक पहचान दी और हर प्रकार की पहचान दी, और उसको हम लेके जाएंगे जनता के बीच में। ठीक है प्रदीप जी, यहाँ पर जो मेघालय है वहां पर बीजेपी के पास अभी भी दो ही सीटें हैं, वहां पर भी बहुत काम करने की जरूरत है। तो बीजेपी की क्या कुछ रणनीति होने वाली है, क्योंकि चुनाव में हमने देखा है कि किस तरीके से पूरे दमखम के साथ बीजेपी उतर जाती है, तो अब क्या कोई बड़ा चेहरा उधर आप उतारेंगे जो कि चुनाव प्रचार संभालेगा, या फिर वहीं पर एक बार फिर से गठबंधन के साथ मिलकर आप लोग खुद जाकर वहां पर प्रचार करेंगे? प्रदीप जी, हाँ जी, जिस तरीके से चुनाव की जो तारीख सामने आई है और जिस तरीके से पूर्वोत्तर की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो क्या बीजेपी का कोई बड़ा चेहरा वहां पर प्रचार के लिए उतरेगा, या फिर काफी है वहां पर जो आपके नेता हैं, जो वहां पर मुख्यमंत्री हैं, वही वहां पर प्रचार की बागडोर संभालेंगे? देखिए, मैं आप बहुत अच्छी बात कही। देखिए क्या है कि हमारी चुनाव समिति जो है वो जो स्टार प्रचारक है उनकी बाकायदा लिस्ट बनाएगी और जारी भी करेगी मीडिया के माध्यम से। ठीक है, हमारे पास तो स्टार प्रचारक बहुत हैं, बहुत चेहरे हैं हमारे पास और बहुत अच्छे अच्छे चेहरे हैं, स्वच्छ चेहरे हैं, और हमारे पास नेताओं की कमी नहीं है जिन्होंने अपनी एक जमीनी स्तर पर पकड़ बनाई है। जनता भी और देश भी सुनना चाहता है उनकी उनके विषयों को भी, उनकी बातों को भी। तो जब हमारे जो प्रचार प्रसार के जो भी स्टार प्रचारकों की लिस्ट आएगी आपके माध्यम से, जरूर हम जनता समाज और प्रदेश के लोगों तक बिल्कुल बताएंगे। और उम्मीद है कि हमारे प्रधानमंत्री जी या हमारे बिल्कुल जाएंगे, क्योंकि आज कई राज्यों में इस साल चुनाव है। हमें तो त्रिपुरा, मेघालय, मणिपुर में, राजस्थान देखना है, छत्तीसगढ़ देखना है, और भी जो राज्य हैं उनमें देखना है उन चुनावों को, और चुनाव बड़ी गंभीरता से लड़ना है, मजबूती से लड़ना है। और हमारे आदरणीय मोदी जी ने, प्रधानमंत्री जी ने
संदेश दिया है कार्यकर्ताओं को कि वही चुनाव जीतना है और जीतने के लिए ही हमें मजबूती से आगे आना है या जनता समाज के बीच में बैठना है। ठीक है, बिल्कुल भरत जी, संदेश दिया है, हम कार्यकर्ता उसको बिल्कुल फॉलो करेंगे। प्रदीप जी लौटेंगे आपके पास। भरत जी, जैसे कि प्रदीप जी ने कहा, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में प्रधानमंत्री ने साफ तौर पर कह दिया कि कोई भी राज्य को, कोई भी चुनाव को छोटा ना समझे और हर राज्य का चुनाव जीतना जरूरी है, हर सीट अहम है। तो कांग्रेस की तरफ से क्या तैयारी है इस चीज को लेकर, क्योंकि जिस तरीके विकास की बात पर जो मुद्दा है इस वक्त, सबसे बड़ा मुद्दा इस वक्त विकास को लेकर है, भारतीय जनता पार्टी भी लगातार इसी पर काम कर रही है, तो कांग्रेस की तरफ से क्या कुछ तैयारी है वहां पर? देखिए, सवाल भाजपा का नहीं है, सवाल कांग्रेस का नहीं है, कोई भी पार्टी हो, चुनाव जो लड़ा जाता है वो पूरे दमखम के साथ लड़ा जाता है, चाहे वो कोई भी चुनाव हो। ये देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कह रहे हैं कि कोई घफलत में न रहे और चुनाव जो है, चुनाव को मजबूती से लड़ा जाना चाहिए, तो ये हर पार्टी का ये अपना एक तरीका होता है। कोई पार्टी थोड़ी नहीं ऐसा है कि जो चुनाव लड़ती है तो मजाक में लेके लड़ती है। तो चुनाव कांग्रेस पार्टी बड़ी मजबूती से हर जगह लड़ती है। पर भरत जी, बड़ा कारण आपको क्या लगता है कि जो आप वोट बैंक है उसमें तब्दील नहीं कर पा रहे हैं, जो जनता है वहां पर, जो जनता का समर्थन जिसकी कांग्रेस बात कर रही है, वोट में क्यों तब्दील नहीं हो पा रहा है? क्योंकि पूर्वोत्तर में बीजेपी की काफी अच्छी पकड़ यहाँ पर देखने को मिल रही है, मणिपुर, असम, मिजोरम, त्रिपुरा, सब में बीजेपी है, और इसी के साथ साथ त्रिपुरा में जिस तरीके से मौजूदा स्थिति है उसको लेकर भी कांग्रेस कहाँ कमी रह रही है? मेघालय में कितनी सीटें हैं बीजेपी की? आप मेघालय छोड़िए, आप पहले त्रिपुरा की बात करिए, वहां पर जहां पर बीजेपी है आप उसको देखिए। मैं भी तो ये अंग्रेजी सोचिए ना जरा, आप जिस पूर्वोत्तर राज्य की बात कर रही है उसमें हिमाचल भी आता है, वहां पे हम जीते कि नहीं जीते, तो उसी तरह से मेघालय में हम सरकार है, त्रिपुरा में देखिएगा, नागालैंड में भी हम वहां पे सरकार बनाएंगे। अब रही रणनीति की बात, आपने रणनीति क्या बनाया, तो ये रणनीति जो है वो सार्वजनिक तौर पे नहीं कहा जा सकता है, ना मीडिया पे, ना टीवी पे बैठ के डिबेट में कहा जा सकता है। हमारी अपनी रणनीति चल रही है, और देखिएगा जिस जोश में कांग्रेस के कार्यकर्ता, जिस तरह से कांग्रेस के नेता और कार्यकर्ता इस समय राहुल जी की पदयात्रा से जो देश में माहौल बना है, नेताओं और कार्यकर्ताओं के बीच में माहौल बना है, ये कहीं ना कहीं देखिएगा ये पूरे चुनाव में असर डालेगा। और सबका सबसे ज्यादा जीता जागता उदाहरण है वो हिमाचल प्रदेश का है कि हमने वहाँ पे, भरत जी आप लोगों की शायद यही कमी है, एक जगह चुनाव जीते हैं तो आप इतना खुश हो जाते हैं कि जैसे पूरा देश जीत लिया, पूरी दुनिया जीत ली। आप गुजरात देख लीजिए, गुजरात में कांग्रेस की क्या स्थिति है, जिस मेघालय की आप बात कर रहे हैं, एक सेकेंड, जिस मेघालय की आप बात कर रहे हैं, आप ही के जो पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके 12 विधायकों को लेकर पार्टी से बाहर निकल गए, टीएमसी ज्वाइन कर ली उन्होंने, उसके बाद अब उन्हीं के कुछ विधायक बीजेपी में भी जाकर शामिल हुए हैं, कुछ वापस कांग्रेस की तरफ भी लौटे हैं। इस स्थिति के बारे में आप क्यों नहीं बात करते हैं? देश की कितनी बड़ी पार्टी कांग्रेस पूरे देश में इस वक्त, उसकी जो स्थिति इस वक्त हो रही है उसका आकलन करने के बजाय आप हिमाचल के चुनाव की जीत पर खुश हो रहे हैं? नहीं, मैं नहीं हो रहा हूँ। एक भाजपा ने गुजरात जीता, मतलब पूरी मीडिया एक साबित करने पर लग गई कि पूरा देश जीत लिया, लेकिन हमने हिमाचल जीता, मीडिया ये नहीं बता रही कि हमने हिमाचल जीत, नहीं, हिमाचल जीत लिया कांग्रेस पार्टी ने। देखिए, एक तरीका होता है परसेप्शन बनाने का, और परसेप्शन बनाया कैसे जाता है, ये मीडिया और भाजपा ये दोनों बताते हैं कि परसेप्शन कैसे बनाया जाता है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि पल्लवी जी, अगर इंसाफ, अगर सही में सचमुच अगर तुलना की जाए तो एक जगह जो है भाजपा जीती है और एक जगह हम जीते हैं, इस तरह से मीडिया कहते हैं, लेकिन ये कहा जाता है देश के प्रधानमंत्री की जीत हो गई, देखिए गुजरात वन साइड जीत गए, तो इसी तरह से वन साइड हम भी हिमाचल जीत लिए, तो ये क्यों नहीं मीडिया कहता देश के प्रधानमंत्री की हार हुआ? भाई हिमाचल हार गए, जहां पे जाके देश के प्रधानमंत्री 23 बार 23 रैली किए, और ये उन्होंने ये कहा था कि वो मुझे दीजिए, मैं जो है देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आपके बीच में आके कह रहा हूँ कि वोट मुझे दीजिए, मुझे देखिए, मैं आपका काम करूंगा, मैं विकास करूंगा। उसके बाद भी अगर हिमाचल की जनता उनको अस्वीकार करती है तो ये ठिकरा भी नरेंद्र मोदी के सर पे मीडिया को और पूरे देश में भाजपा के कार्यकर्ताओं को समझना चाहिए था कि नरेंद्र मोदी जी क्या है, लेकिन उस परसेप्शन से बच के परसेप्शन तैयार करती है कांग्रेस की। देखिए जो गुजरात में एकदम फिसड्डी हो गए, साफ हो गए, नरेंद्र मोदी जी ने साफ कर दिया, हमने जो है नरेंद्र मोदी जी को हिमाचल में साफ कर दिया। सवाल यह है कि परसेप्शन किस तरह से बनाया जाता है, ये भाजपा के लोग बहुत अच्छी तरह से समझते हैं,
उनको बहुत लोगों का गोदी मीडिया का साथ मिलता है, हमें आप जैसे चैनलों का साथ है जो ईमानदारी से कम ये तो बताते हैं कि हाँ हिमाचल में भी कांग्रेस ने मजबूती से लड़ा और चुनाव जीता। चलिए ठीक है, अब मेघालय में चुनाव जीते, प्रदीप जी से प्रतिक्रिया ले लेते हैं, लेकिन प्रशासन कल से अभी अभी दो घंटे पहले से मीडिया बनाना चालू कर दी, ये नहीं कहती कि मेघालय नहीं, किसी ने कुछ चालू नहीं किया है, बात सिर्फ तैयारियों को लेकर यहाँ पर हो रही है। प्रदीप जी से प्रतिक्रिया लेंगे। जी प्रदीप जी, देखिए ये इन लोगों की कमी है कि अगर इनकी तारीफ हो तो वो चैनल अच्छा है, बाकी सब गोदी मीडिया है। अब ये राहुल जी को नहीं दिखा रहे तो गोदी मीडिया हो गया है। देखिए ये गोदी मीडिया कहने का जो सिस्टम इन्होंने चलाया है, मेरी आवाज आ रही है जी प्रदीप जी? हाँ, ये जो गोदी मीडिया कह रहे हैं तो ये सब दर्शाता है कि ये कितने पागल और परेशान हुए हुए हैं कि ये गोदी मीडिया कहने लगा मीडिया के पीछे कि मोदी जी जीते। अरे भाई, आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष चेंज हो गए, वो क्यों नहीं दिख रहे? उनके पीछे कोई क्यों नहीं दिख रहा? आज भी राहुल जी हो रहे हैं, जो चीज करेंगे राहुल जी करेंगे। जितनी सभाएं अब तक कहां, अब हिमाचल में कल सभा करी कहीं दिखाई दी इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष? पंजाब में कार्यक्रम कराए, इन्होंने सभा करी कहीं दिखाई दी राष्ट्रीय अध्यक्ष? तो ये सब जो है, देखिए ये दिखावा और छलावा है कि गांधी परिवार को अध्यक्ष पद से हटा दिया गया है और अब जो है अध्यक्ष हमने चेंज कर दिया गया है। तो ये सोच वो निकले कि नहीं, इन लोगों के बीच में से बड़े बेचारे परेशान। प्रदीप जी, यहाँ तो ये दो बातें हो गई, कहीं बीजेपी कह रही थी कि उन्होंने वो रिमोट से चलने वाले अध्यक्ष बना दिए हैं, अब आप कह रहे हैं कि गांधी परिवार को ही हटा दिया है। हाँ, नहीं, मैं यही तो कह रहा हूँ, रिमोट से चलने वाले अध्यक्ष बनाए हैं, बिल्कुल मैं कहना चाहता हूँ, बिल्कुल ये वो रिमोट से चलने वाले अध्यक्ष बनाए हैं और वो विपक्ष भी कई नेता जो थे वो भी रिमोट से चलने वाले थे। चलिए ठीक है, ये तो अध्यक्ष की बात हो गई, हम मुद्दे पे आते हैं, जिन तीन राज्यों में चुनाव की घोषणा हुई है यहाँ पर। ठीक है प्रदीप जी, है ना, अभी उदाहरण यहाँ पर त्रिपुरा में आपने भी मुख्यमंत्री को बदल दिया, विप्लव देव को बदलना पड़ा, उसके क्या कारण रहे, जरा उस पर प्रकाश डाल दीजिए। बिल्कुल, देखिए ऐसा है, एक पार्टी में संगठन में एक सिस्टम था और वो चाहते थे चेंज करना, उन्हें हम केंद्र में लाना चाहते थे, अपनी पार्टी संगठन के लिए उन्हें लाना चाहते थे कि भाई आप संगठन में काम कीजिए। तो ये शालीनता है भाजपा की, ये मनमुटाव नहीं है। देखिए हमने मुख्यमंत्री चेंज करा, कहीं आपने विरोधाभास देखा, कहीं विरोध हुआ हो, कोई आवाज उठी हो, ये भाजपा की शालीनता है, तभी ये भारतीय जनता पार्टी सबकी पार्टी है। आप राजस्थान में देखिए क्या हाल है, छत्तीसगढ़ में क्या हुआ वो भी देखा आपने, सब चीजें हम आपने सब देखी, महाराष्ट्र की सरकार परेशान थी खुद ही कांग्रेस के विधायकों से, तो सब चीजें सामने दिखाई दी कि कहां क्या अड़चने हैं, क्या नहीं है, मतलब यार वो चलने वाली सरकार नहीं है ना। तो प्रदीप जी, त्रिपुरा में जिस तरीके से कांग्रेस और लेफ्ट अब गठबंधन में आ गई है, साथ आ गई है, तो क्या आपको लगता नहीं कि बीजेपी के लिए चुनौती थोड़ी कड़ी होने वाली है त्रिपुरा में? बिल्कुल बिल्कुल, 25 वर्ष से अधिक इन्होंने जो है त्रिपुरा के अंदर राज किया और वो राज साइलेंट करा कि लोगों को जहां वहां पे क्या हाल हुआ, बांग्लादेशी बसा दिए गए वहां पे, कितना क्रिश्चियन मशीनरी ने काम करा, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, सब हमने देखा त्रिपुरा का हाल। और त्रिपुरा इन्होंने जाके छोड़ा, वो वही त्रिपुरा है। अब ये गठबंधन ही करेंगे और कुछ नहीं करेंगे, ये उत्तर प्रदेश में चुनाव नहीं लड़ते, ये उत्तर प्रदेश में उपचुनाव नहीं लड़ते, अभी गठबंधन ही करेंगे, स्वीकार गठबंधन का पत्र। प्रदीप जी आपको यहाँ रोक रहा हूँ, आवाज के साथ थोड़ा समस्या है, मैं दोबारा लौटूंगी प्रदीप जी आपके पास, तब तक भरत जी से सवाल ले लेते हैं। भरत जी, यहाँ पर त्रिपुरा की अगर बात करें तो वहां पर कांग्रेस लेफ्ट के साथ गठबंधन में आ गई, जिसका वो खुद दक्षिण में विरोध करती है, इस पर आप क्या कहेंगे? देखिए राजनीति में विरोध, कोई बोलते हैं ना कि अस्थाई दोस्त नहीं होता और अस्थाई दुश्मन भी नहीं होता, राजनीति एक परसेप्शन का खेल है। राजनीति में अब अगर सीपीएम, देखिए हम तो पहले से कह रहे हैं और राहुल जी भी, सभी पार्टियों के साथ जो हमारी विचारधारा से मिलती हुई, कांग्रेस के विचारधारा से, सम विचारधारा से अगर कोई भी पार्टी हो, अगर मिलती जुलती है, तो हम सभी के साथ जो है वो गठबंधन में, पूरे देश का एक माहौल है कि गठबंधन में लड़ेंगे, और चाहे सीपीएम से भी हो सकता है कि खटपिट होता है, थोड़ा ऊपर नीचे होता है, लेकिन अब सीपीएम के साथ अगर हम मिलकर लड़ रहे हैं तो सीपीएम का भी देखिएगा, पिछली बार 42%
था और करीब करीब 43% मुझे लगता है भाजपा का वोट था, उसके बाद जो था वो हमारा वोट था। तो अगर देखा जाए तो कांग्रेस और सीपीएम हमारा अगर वोट मिला लिया जाए, अगर वोट परसेंटेज मिला लिया जाए तो सीटें जो है वो कन्वर्ट होकर ज्यादा से ज्यादा सीट हमारी आएगी। इसलिए कहा कि बहुत सारी ऐसी रणनीति है जो हम तैयार किए हैं, बनाए हैं और उसमें हम काम कर रहे हैं और इसका असर आपको चुनाव के बाद दिखेगा। तो त्रिपुरा में तो हमारी तो मेघालय में सरकार है, त्रिपुरा में हमारी सरकार, इस हिसाब से अगर देखने जाए तो ये बहुत जल्दी होगा। लड़ाई है, मजबूती के साथ लड़ाई है, भाजपा के साथ लड़ाई है, तो ये लड़ाई जो है वो कांटे की लड़ाई होगी और इसमें देखिएगा चुनाव हम जीतेंगे, इसमें कोई दो राय और दो मत नहीं हो सकता है। क्योंकि इस समय देखिए पल्लवी जी, सिर्फ जो है भाषण से राशन नहीं मिलता है। देश के प्रधानमंत्री आके और भाजपा के लोग सिर्फ भाषण देते हैं। अब देश के प्रधानमंत्री ने परसों एक सरगुफा छोड़ दिया कि मुस्लिम भाइयों से जो है सब लोग संपर्क बना के रखिए, उनसे बातचीत करिए, उनसे व्यवहार अच्छा रखिए। 4.5 साल तक इनको याद नहीं आया, लोकसभा का चुनाव अब 1 साल बचा है तो नरेंद्र मोदी जी को अब वो भी याद आने लगा कि मुस्लिम भाइयों से भी संबंध बना के रखिए, बातचीत बना करके रखिए, कोई द्वेष मत रखिए। अरे आप दिल के अंदर द्वेष रखते हो और जुबा पे जो है वो मीठी बात रखते हो, तो ये दोनों नहीं चलेगा इस देश में। तो ये कहीं ना कहीं दिखा रहा है कि एक तरफ द्वेष की जो है, इसलिए कहा ना कि भारत जोड़ो यात्रा जो हो रहा है ना, कर रहे हैं राहुल जी, देश जोड़ने के लिए कर रहे हैं और भाजपा ये तोड़ने का जो अंदर इनके दिल के अंदर जो काला है और जो जुबा पे है ना वो अलग है, दिल के अंदर। तो भरत जी, अपने नेताओं को कोई सलाह देना क्या वो गलत है? अगर प्रधानमंत्री वहां पर कह रहे हैं, अपनी पार्टी के नेताओं से बात कर रहे हैं, वो आगे की रणनीति पर चर्चा कर रहे हैं, तो क्या ये गलत है? एकदम सही है, एकदम सही बोले आप। देश उनके अपने नेताओं को सलाह जो दे रहे हैं ना, तो पहले तो खुद को फॉलो कर ले। ये बताइए कि केंद्रीय मंत्रिमंडल में कितने मंत्री जो है इनके मुस्लिम चेहरा, बताइए मुझे आप। ये देश के मुसलमानों के हित की बात करते हैं, कितना परसेंटेज मुसलमान इस देश में और कितना प्रतिनिधित्व इन्होंने जो है वो देश के मुसलमानों को में दिया, ये बताइए आप। सर आप चुनाव की तैयारियों की बात कीजिए, हिंदू मुस्लिम करने के लिए हम यहाँ पर अभी नहीं बैठे हैं, आज चर्चा किसी और बात पर हो रही है। यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, ठीक, मैंने आपने छेड़ा इसलिए मैंने बताया, मैं ये बताया कि ये परसेप्शन तैयार किस तरह से करते हैं, चुनाव आने पे गले लगाते हैं, चुनाव होने के बाद बीच में चूड़ा घोपते हैं। ये चाहे वो मुस्लिम समाज हो, चाहे वो कोई भी समाज हो, उसके बारे में बात करते हैं, फिर उसके बाद में अपने सहयोगियों के पीठ में ये चूड़ा घोपते हैं। जब मतलब निकल जाता है तो उनको जो है चाय में मक्खी की जैसा निकाल के बगल में कर देते हैं। ये भाजपा की हमेशा से नीति और रीति रही है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि देश के लोग आज जो है जिस तरह से महंगाई से त्रस्त है, जिस तरह से बेरोजगारी से त्रस्त है, उसके बाद में आप लाते हो अग्निवीर योजना, उस अग्निवीर योजना से आपको सबसे बड़ा फेलियर इनको जो मिला है वो हिमाचल में मिला है। उसके बाद ओल्ड पेंशन स्कीम जो इन्होंने बंद कर दिया था, हमने वो चालू किया, ये हम लाएंगे, ये त्रिपुरा में लाएंगे, मेघालय में लाएंगे, उसके बाद में नागालैंड में लाएंगे, ये हम करेंगे, देखिएगा। ये सारे चीज है। और दूसरा फिर से कहूंगा, राहुल जी की विरोध कर रहे हैं भारत जोड़ो यात्रा से इतना बढ़िया सबको एक बूस्टर मिला है, कांग्रेस के सभी कार्यकर्ताओं को, नेताओं को, और देश की जनता भी जो है वो देख रही है एक निगाह से कि भाई इस समय राहुल जी जो है हमारे लिए कई बूस्टर बन के आएंगे, जो 2014 में देश की जनता ने नरेंद्र मोदी जी के लिए सोचा था कि भाई कम से कम आएंगे तो देश में महंगाई, बेरोजगारी ये सब कम होगी। अब वो फिर से एक तरह से देखेंगे तो देश की जनता का जो नजर है वो राहुल जी के ऊपर टिकी है कि राहुल जी फिर से अगर आएंगे, कांग्रेस फिर से अगर आएगी तो उससे कम इस देश में जो महंगाई और ढिडोरा पिट के अगर आएगी भाजपा, उससे उनको निजात दिलाएंगे। पर भरत जी, यहाँ पर देखा गया है यहाँ पर कि जो सीपीएम के साथ कांग्रेस यहाँ त्रिपुरा में और पूर्वोत्तर में तो है, लेकिन वहां पर टीआरएस के साथ वहां पर खड़े हुए हैं केरल के सीएम, तो ये विरोधाभास यहाँ पर क्यों हो रहा है कांग्रेस की तरफ से? मैंने फिर कहा ना कि देखिए राज्य का समीकरण अपना, हर राज्य का अपना अपना समीकरण है। पर ये कैसे समीकरण की यहाँ कुछ और वहां कुछ हो, तो ये कन्वीनियंस की राजनीति हुई ना जो कांग्रेस कर रही है। नहीं, हर भाजपा ने भी तो इस तरह से किया ना, भाजपा ने तो महबूबा मुफ्ती महबूबा से जो है मिलकर सरकार नहीं बनाया था, विरोध भी करते सरकार भी बनाते हैं। तो सवाल तो नहीं, जहां जहां जैसा परसेप्शन होता है, जैसा जिस राज्य का जैसा माहौल रहता है, उस राज्य के हिसाब से जो है मिलकर लड़ जाएगा चुनाव। इस पर जवाब ले लेते हैं। प्रदीप जी, आपकी क्या कुछ राय है, जिस तरीके से यहाँ पर भरत जी भी कह रहे थे कि ये तो राजनीति है, इसमें ऐसे चलता रहता है कि यहाँ कुछ और वहाँ कुछ और, यहाँ पक्ष में तो वहाँ विरोध में, बिल्कुल। तो ये विरोधाभास कैसा है? इनके लिए राजनीति है क्योंकि इन्होंने दिल्ली में जब सरकार बनाई, इसके साथ आम आदमी पार्टी के साथ बनाई, इनकी राजनीति, हम ऐसे नहीं करते राजनीति।
और हमने ऐसा कभी नहीं किया। अभी ये अभी कश्मीर की बात कर रहे थे मुफ्ती जी की, तो बता दूं कि जिन हमने इस तहत हमने जो सरकार बनाई थी उस चीजों पे वहां की मुख्यमंत्री साहिबा ने खरी नहीं उतरी, तो हमने उस चीज को अलग कर लिया, किनारा कर लिया, क्योंकि हम जो है कश्मीर की भलाई के लिए गए थे, वहां आतंकवाद बढ़ाने या पत्थरबाजों को प्रोत्साहन देने नहीं गए थे। तो ये लोग बोलते तो बड़े आसानी से हैं, मगर कभी नजदीक तक डूब के नहीं बताते कभी भी। भाई जम्मू कश्मीर से इन्होंने 18 महीने की सरकार क्यों हटा ली? ये मेघालय चले जाएंगे, मणिपुर चले जाएंगे, त्रिपुरा चले जाएंगे, वहां के विकास के नहीं बताएंगे? अरे भाई 70 वर्ष आपने वहां देश में आपने इतना कुछ करा, क्या विकास पूर्वांचल को दिया बताइए ना? आपने नॉर्थ ईस्ट को क्या दिया बताइए ना? पूर्वांचल को क्या दिया आपने? कुछ तो दिया हो बताइए ना। आप इस विषय पे लड़ने जाएंगे हम चुनाव? राहुल जी, बीजेपी की तरफ से इस बार चुनाव में क्या बड़े मुद्दे रहने वाले हैं, क्योंकि वहां पर नक्सली क्षेत्र है, इस बार चुनावी जो बूथ है, जो पोलिंग बूथ है, उसकी संख्या में भी इजाफा किया गया है। मैं बता रहा हूँ कि पहले मैं खत्म कर दूं, थोड़ी चीज पूरी कर दूं। मैं तो सभी कांग्रेस के नेताओं से प्रवक्ता को बोल रहा हूं, कहीं का सीएम या मंत्री बनाइए राज्य का, कुछ सीख ले, उसके बाद उन्हें आगे कुछ दिखाइए। रोड पे चलने से, स्वच्छ रोडों से, रोशनी में चलने से, जो रोड जो सरकार ने बना के दिए उनमें जो चल रहे हैं उस पर नहीं सीखा जाएगा कुछ भी चल के पैदल? ये तो जब जिम्मेदारी पड़ेगी तब, घर की जिम्मेदारी पर तब कुछ सीखेंगे। डाल रहे हैं राहुल जी की इतनी मजाक उड़ती, शायद आज तक किसी ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया राहुल जी ने। मणिपुर की बात कर रहे हैं, बहुत बहुत मजबूती चुनाव लड़ेंगे हम कार्यकर्ता, और 100% सारी सीट जीत जीत के लाएंगे हम। कांग्रेस को कहीं टिकने नहीं देंगे हम, मजबूती चुनाव लड़ेंगे कार्यकर्ताओं के साथ एकदम। ठीक है प्रदीप जी, कहीं गुंजाइश नहीं छोड़ेंगे मेहनत की। ठीक है ठीक है, पर जिस तरह से जोड़ तोड़ की जो आपने सरकार बनाई है, त्रिपुरा में भी आपको जो मुख्यमंत्री है बदलना पड़ा, तो क्या लगता है त्रिपुरा के लिए आगे अब आपका क्या मास्टर प्लान होने वाला है? देखिए त्रिपुरा की बात तो यह है कि त्रिपुरा के अंदर चुनाव लड़ेंगे, बाकी के जो हमारे विधानसभा में जो भी अभी कमेटी बनेगी वो मुख्यमंत्री को चुनेगी, और हमारे अगर केंद्र समिति चाहेगी जिन हमारे मुख्यमंत्री हैं वहां के उनके नेतृत्व में चुनाव लड़ना है तो हम उसमें भी लड़ेंगे। ये भाजपा है, यहाँ सब संगठन की सुनी जाती है, यहाँ एक मुखिया नहीं है या परिवार नहीं है यहाँ पे। जो चुनाव समिति चीजों को रखेगी उन चीजों पे चलेगा, चाहे वो वहां के मुख्यमंत्री जी के चेहरे पे लड़ना हो, चाहे वो बिना चेहरे के लड़ना हो। जो केंद्र समिति हमारी जो है भारतीय जनता पार्टी की, वो जैसा दिशा निर्देश करेगी उस पर चुनाव लड़ा जाएगा। ठीक है भरत जी, आपके पास आना चाहेंगे। जिस तरह से टीएमसी ने त्रिपुरा के अंदर पैर पसारना शुरू किया, हालांकि रिस्पांस वो बेहतर नहीं मिला, तो क्या कांग्रेस जैसे लेफ्ट की पार्टी के साथ अलायंस में है वहां पर, और टीएमसी से भी हाथ मिला सकती है, तो इस पर आपका क्या कुछ कहना है? देखिए मैं फिर से कह रहा हूँ कि टीएमसी कोई हमारे दुश्मन नहीं है, ममता जी हमारे कोई दुश्मन नहीं है। मैंने फिर कहा कि हम सभी का, उनका सबका स्वागत करते हैं जो कांग्रेस की विचारधारा को लेके मानती है या चलती है, चलेगी। हम सभी के साथ उनके साथ चलने के लिए तैयार हैं। जिस राज्य में जो मजबूत रहेगा वो बड़े भाई के तौर पे रहेगा, और जो थोड़ा सा ये रहेगा उसके जो छोटा भाई के तौर पे रहेगा। इस तरह से एक गठबंधन बना के जो है वो पूरे देश में, मैं त्रिपुरा की, मेघालय और नागालैंड की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं पूरे देश की बात कर रहा हूँ। पल्लवी जी आते मतलब जितने भी चुनाव आ रहे हैं, इसी तरह से देखिएगा सब जगह समीकरण बना के चुनाव लड़ा जाएगा जो हमारे विचारधारा को मानने वाले। भरत जी समीकरण साधेंगे आप कैसे, क्योंकि ममता बनर्जी तो वहां पर खुलेआम हल्ला बोल कर रही है कांग्रेस के ऊपर, उन्होंने कहा कि पूर्वोत्तर की स्थिति बहुत खराब कर दी है कांग्रेस ने। ठीक है, देखिए बोल रही है ना ममता दीदी खुद जो है वो चुनाव के बाद में हमारे साथ गठबंधन में आएंगे। और अब बताओ दूसरी चीज मैं बोल रहा हूँ प्रदीप जी, मैं देखिए किसी की व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं करना चाहता हूँ, उससे बचना चाहता हूँ हमेशा, लेकिन भाजपा के लोग मजबूर करते हैं। अभी व्यक्तिगत टिप्पणी पे आते हैं राहुल जी की, राहुल जी खुद बना दीजिए, मंत्री बना दीजिए, कुछ नहीं करते, पदयात्रा से क्या होता है? अरे मैं ये पूछ रहा हूँ प्रदीप जी, जिसका अपना खुद का परिवार नहीं वो देश क्या संभालेगा? पहले परिवार को संभालने के लिए इसमें एक्सपीरियंस होना चाहिए, अनुभव होना चाहिए। जब परिवार खुद का ही परिवार जिसका नहीं होता है वो देश नहीं संभाल सकता है। इसी तरह से देश के लोगों को बेकूफ बना
लगाते हैं, दिन में तारे दिखाते हैं, 15-15 लाख की बात करते हैं, 40 रुपए का डीजल पेट्रोल देने की बात करते हैं, 30 रुपए के डीजल पर देने की बात करते हैं, और जब सरकार में आ जाते हैं तो कहते हैं ये एक जुमला था, ये सिर्फ आप लोग ही कर सकते हो, हम लोग नहीं कर सकते। हमने और हमारे राहुल गांधी जी जो नेता है, उन्होंने ये जब कहा कि हम ये करेंगे, हमारी सरकार आई, हमने वो किया है। आपने सिर्फ जनता के आंखों में धूल झोंका है, ये समझ लीजिए जनता त्राही त्राही कर रही है। ये बताए कि रोड पे आके वो चिल्ला नहीं रही है, बस ये समझिए गनीमत है कि जिस तरह से देश की जनता का निवाला आपने छीन लिया है ना, और सारे निवालों को देखिए, अभी पल्लवी जी अभी जो कल ही जो है आया है, एक ही नेता है और वो केवल राहुल गांधी जी हैं, और कोई है ही नहीं। दर है वो तो हालत खराब कर दिया है। यहाँ पे जो उद्योगपति है, 21 उद्योगपति जो है इस समय अरबपति है, 21 लोगों का नाम आया है, 21 लोगों के साथ जितना पूरे भारत में पैसा है उतना पूरे देश के 70% लोगों का अगर जमा करेंगे तो जाके उतना होगा। तो सोचिए ये आने के बाद 43% जो है वो अदानी जी का पिछले 3 सालों में बढ़ा है उनका जो है पूरा पैसे का जो है ये। भरत जी अब आप फिर कहीं और डायरेक्शन में चले गए, बात यहाँ पर सिर्फ चुनाव की हो रही है, और आप जिन राहुल गांधी की तारीफ कर रहे हैं, आप ही के नेता जाकर उनकी फिर गंभीर आरोप लगाते हैं, टीएमसी में शामिल हो जाते हैं। मुकुल सांगवा के बारे में बताइए ना, उनके बारे में बात करिए, क्यों छोड़ के गए वो पार्टी को। पल्लवी जी आप बताइए, हमारे नेता के बारे में बोलो और मैं बैठ के आपके चैनल पे सुनूं कि हमारे नेता के बारे में बोलेंगे? नहीं, उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा, प्रदीप जी ने ऐसा कुछ नहीं कहा। मुंह तोड़ जवाब मिलेगा, और वो जवाब है कि जिसका खुद का परिवार नहीं होता है वो वो संभाल रहे हैं ना, परिवार नहीं फिर भी देश संभाल रहे हैं ना इतने सालों से, ये समस्या है। आपने जवाब आप तो अडानी अंबानी भरत जी एक सेकंड प्रतिक्रिया लेने दीजिए, ठीक है भरत जी। जी प्रदीप जी, सब चीजें नहीं बढ़ाएगी। प्रदीप जी, अडानी अंबानी ये सब इनकी जिंदगी में रह गया है सब, ये दूसरी बात नहीं कर सकते कोई बैठ के कि 21 लोग अब 21 लोग जो है धनवान क्यों हो गए, इन्हें दुख हो रहा है बेचारों को। कहते लोग अपने सुख से सुखी नहीं, दूसरे के दुख से दुखी है। अरे भैया हिंदुस्तान के अब इतने पैसे वाले लोग हैं तो सही, ये विश्व में उनका नाम आता है, हमारी भिखारियों में गिनती नहीं होती है। आप बता दीजिए कि आपके टाइम में कितने लोग पैसे वाले धनवान थे, बता दीजिए, हमारी कहां औकात और हमारी कहां गिनती थी, बता दीजिए। अरे भाई एक बात तो बताओ, गांधी परिवार जो देश के 5,000 करोड़ रुपए लेकर लूट के बैठा है उसका हिसाब नहीं मांगे? वो धनवान लोगों में आती है सोनिया जी, जैसे हराज जो अखबार आपने जिसके माध्यम से आपने एनजीओ से पैसे कमाए, जिसपे आप जमानत पे हैं, उसके पैसे हिसाब कौन देगा भाई, देश का पैसा है, 5,000 करोड़ जवाब देना पड़ेगा ना, क्या घूमने से रोड पे क्या छवि साफ हो जाएगी? हम तो कभी छवि साफ होने देंगे भी नहीं, कांग्रेस की जवाब पूछेंगे, हर बार पूछेंगे कि जनता 5,000 करोड़ रुपए वापिस कब कर रहे हैं आप? आप मेघालय चुनाव लड़े, त्रिपुरा चुनाव लड़े आप, गुजरात भी चुनाव लड़े आप, अगर आप गुजरात आप अगर जो है हिमाचल प्रदेश जीत गए तो ऐसी कोई जीत नहीं है, वो आपकी बराबर के लेवल पे बैठे हैं आपके हम, और बहुत मजबूती से विपक्ष लेके बैठे हैं। आपने जितने भी योजनाएं दी है ना वहां पे, सबके सवाल और सबके जवाब पूछेंगे आपसे, छोड़ेंगे नहीं आपको। आप जितना बदनाम करते हो ना भाजपा को कि ये मुस्लिम विरोधी है, मुस्लिम विरोधी है, मुझे बताइए कहां दंगा हुआ देश में, बताइए कहां बम ब्लास्ट हुआ, बताइए। आज सुख शांति से चैन से रह रहे हैं तो आपको रहा नहीं जा रहा, आपको कमियां ढूंढनी है, कमियां ढूंढनी है आपको, जिन हाईवे पे चलते हैं, जिस रोड पे चलते हैं, हम तो मैं आज तक संतुष्ट नहीं हुए। हमने 10 बार पूछा आपसे कि भैया आपने बात करी बेरोजगारी की, मुझे थोड़ा बता दीजिए बेरोजगारी में, जब 2017 में 6% छोड़ गई थी राजस्थान में, आज 25% से ऊपर क्यों चली गई बेरोजगारी, बता दीजिए। हम तो अपने प्रदेशों के बारे में, केंद्र के बारे में खुल के मीडिया के माध्यम से बता रहे हैं कि कितनों को रोजगार दे रहे, कितनों को नहीं दे रहे, मगर आप पे जवाब ही नहीं है। हम सवाल पूछते हैं तो आप कटाक्ष में उतर जाते हैं, सवाल का जवाब कभी सवाल से देते ही नहीं आप, ठीक है। ये तो सबसे बड़ी समस्या है आप लोगों की, आप भागते हैं, आप सवालों से भागते हैं आप। 15 लाख रुपए आए, देखो 15 लाख रुपए राहुल जी चाहिए, सवालों का जवाब नहीं देंगे ये कभी भी। आज आज राजस्थान का किसान मजबूर क्यों है बेचारा, उसका क्यों नहीं कर्जा माफ हुआ, बता दीजिए ना।
छत्तीसगढ़ के जो किसानों का कर्जा माफ क्यों नहीं हुआ? 15 महीने सरकार चलाई आपने मध्य प्रदेश के अंदर, लूट के चले गए वहां से आप, जो इनका अबकारी मंत्री हो पकड़ा गया रिश्वत में। और बात करते हैं मुझसे यहाँ पे महंगाई की, उसकी यहां तो मैं महंगाई पे भी डिबेट कर सकता हूँ आपसे, मैं बेरोजगारी पे डिबेट कर चुका हूँ आपसे, किस मुकाबले में डिबेट करेंगे आप? ठीक है प्रदीप जी, बात अभी आप महंगाई और बेरोजगारी वगैरह की नहीं चल रही है, और इसमें अगर आप डाटा लेके बैठेंगे ना तो उसमें भी सामने आ जाएगा कि हरियाणा में सबसे ज्यादा यहाँ पर बेरोजगारी इस वक्त बढ़ रही है, सरकार आपकी है ना वहाँ पर। उस बारे में बात करिए फिर आपके माध्यम से, मैं बताइए फिर हरियाणा में चुनाव राज्यों में इस साल जहाँ राज्यों में चुनाव है, हम अगर हरियाणा चुनाव जाएंगे किस मुंह से लेके जाएंगे उसके बारे में आपके चैनल में बैठ के बताऊंगा कि हम अपनी कमी और क्या क्या विकास कर उसको लेके जाएंगे। ये लोग तो फिर जो आप आरोप की बात कर रहे हैं, आरोप प्रत्यारोप की जो बात यहाँ पे आप कर रहे हैं, आरोप तो आपके भी सीएम पर लगे हैं ना, असम के हेमंत बिस्व शर्मा पे लगे हैं ना आरोप, नहीं है हाँ नहीं उसके बताइए ना, नारदा घोटाले का जो आरोप लगाया है कांग्रेस का, तो काम ही आरोप लगाने का है, बताइए ना चुनाव पश्चिम बंगाल में था तो कहाँ चले गए थे, गुजरात में चुनाव, पश्चिम बंगाल आप जाने दीजिए पहले त्रिपुरा मेघालय पे आ जाते हैं। ठीक है प्रदीप जी, आरोप तो लगते हैं ना आपके मुख्यमंत्री पे भी लगे हैं ना, असम के हेमंत बिस्व शर्मा पे, जब तक सिद्ध ना हो जाए तब तक फिर आप ना बोले ना फिर। ठीक है प्रदीप जी, अब आपके पास वापस लौटेंगे यहाँ पर, लेकिन उससे पहले जल्दी से एक जवाब ले लेते हैं यहाँ पर। ठीक है क्या प्रदीप जी, जी बात पूरी कीजिए, कुछ कह रहे थे आप? मैं कहता अगर आप जो मुख्यमंत्री की बात करें, अगर लॉ एंड ऑर्डर काम कायम करने के लिए उन्होंने जो काम किया वो आरोप लग रहे हैं ना, क्या आरोप लगाए जा रहे हैं कि वहां मुस्लिमों को परेशान कर रहे हैं, ये झूठ बड़ा, ये बीजेपी का जो उन्होंने पृष्ठभूमि बनाई है कि हम मुस्लिम विरोधी है, ये नहीं चल पाएगा। आज वही देश के मुस्लिम है जो इनके राज में थे दंगा पीड़ित, आज कंप्यूटर लग रहे हैं, पढ़ रहे हैं। प्रदीप जी आप पर आरोप लगते हैं तो आप कहते हैं झूठ बोल रहे हैं, कांग्रेस पे आरोप लगते हैं तो आप कहते हैं अरे ये तो आरोप सामने है, बहुत बड़ा घोटाला आ गया। बताइए ना कहाँ कहाँ दंगा हुआ देश में, बताइए ना। ठीक है, कहाँ बम ब्लास्ट हुआ, भरत जी से जवाब लेते हैं। ठीक है बताइए ना। ठीक जी भरत जी, जी समय की कमी है, प्रतिक्रिया चाहूंगी सर। देखिए ऐसा है कि प्रदीप जी पूरा उनका आवाज तो एकदम आ ही नहीं रहा, बार बार मैं इसलिए बोला प्रदीप जी ने क्या बोला एक शब्द भी मैंने सुना नहीं, कि आप जो पूछ रहे हैं मैं उसी का जवाब दे रहा हूँ। तो प्रदीप जी यहाँ पर ये कह रहे हैं कि आरोप लगे हैं लेकिन वो कुछ सिद्ध नहीं हुआ है, और दूसरी बात ये कि हमें जानबूझकर मुस्लिम विरोधी पार्टी के तौर पर पेश किया जाता है जो कि ऐसा है नहीं। देखिए मजे की बात तो यही है ना कि हमारी कांग्रेस की जब सरकार थी उस समय जब जब आरोप लगा हमने अपने मंत्रियों की, चाहे वो केंद्र के मंत्री हो चाहे वो मुख्यमंत्री हो चाहे जो भी हो, हमने खुद इंक्वायरी उठवाई और हमने कहा कि इनकी जांच होनी चाहिए। वो जांच को पकड़ के आज भाजपा ये चिल्लाती है कि 2G घोटाला, 3G घोटाला, 4G घोटाला, सब घोटाला बताती है। चलिए ठीक है, घोटाले पे भी नहीं जाते हैं, समय की कमी है मेरे पास, एक आखिरी स्टेटमेंट आपसे चाहूंगी कि चुनाव को लेकर अब क्योंकि तैयारियां क्या कुछ रहेंगी, तारीखों का ऐलान हो चुका है कि राहुल गांधी यात्रा के बाद के पहुंचेंगे उधर या प्रियंका गांधी कमान संभालेंगे पूर्वोत्तर में या खुद सोनिया गांधी वहां पर। हमारे एक हमारे जो नेता है श्रीमती प्रियंका गांधी जी, हमारे नेता राहुल गांधी जी और हमारे वहाँ के जितने कांग्रेस के लीडर है वो कार्यकर्ता है, हम सभी मिलके चुनाव दम खम से लड़ेंगे। और ये मैं बताता हूँ कि आपको चुनाव हम वहाँ जीतेंगे, जहाँ भी आपको चिंता इस विषय का नहीं है कि हम चुनाव वहाँ कैसे लड़ेंगे और कैसे, पूरे अच्छे से लड़ रहे हैं चुनाव। और देखिएगा जहाँ भी गठबंधन की बात आएगी जो हमारी सम विचार धारा वाली पार्टियां होंगी उनके साथ मिलकर हम चुनाव लड़ेंगे। चलिए ठीक है, यानी कि हाँ मिला जुला गठजोड़ देखने को मिलेगा। ठीक है जल्दी से प्रदीप जी से क्लोजिंग स्टेटमेंट ले लेते हैं। प्रदीप जी कि चुनाव का विगुल बच चुका है और भाजपा कार्यकर्ताओं ने नेताओं ने अपने कमर कस लिए चुनाव के लिए और बहुत मजबूती से चुनाव लड़ेंगे, कांग्रेस के विरोध में चुनाव है खड़े होकर चुनाव लड़ेंगे और जो जमीन है उसे भी इनको खिसका देंगे, इतनी मजबूती से चुनाव लड़ेंगे और पुनः सरकार बनाएंगे सब जगह, जहां त्रिपुरा हो, मेघालय हो, मणिपुर हो, या अदर स्टेटों में हो, जहां जहां चुनाव है। ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों ही गेस्ट का हमारे साथ जुड़ने के लिए सहम चर्चा पर। दर्शकों को बता दें कि चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद से ही अब पूर्वोत्तर में राजनीतिक हलचल पैदा हो गई है और त्रिपुरा में जहां पर बीजेपी को अपनी सत्ता बचाने की चुनौती है तो वहीं मेघालय
और नागालैंड में उसे अपने सहयोगियों से बगावत का खतरा है। तो वहीं अब कांग्रेस त्रिपुरा में सीपीएम के सीएमपी के साथ नए गठजोड़ के साथ बीजेपी को चुनौती दे रही है। तो मेघालय और नागालैंड में बीजेपी के बागियों के सहारे अपनी सियासी नैया पार लगाने की भी जुगत में है कांग्रेस। अब यह देखने वाली बात होगी कि बीजेपी चुनावी गणित और राष्ट्रवाद की हवा चलती है या फिर नए गठजोड़ और बीजेपी के बागियों के सहारे कांग्रेस की सियासी दाल गलती है। इसी के साथ चक्रव्यूह में आज के लिए इतना ही। आप बने रहे हमारे साथ, देखते रहे।